A warm welcome, class 5th. I hope you all are safe and sound and doing your studies regularly. Children, in the present video, we will read and learn the poem Team Work. The poet of this poem is Jan Negro. But before we read and learn this poem, I would like you to watch the video. Please watch it carefully. So children, what did you notice in the movie? In the short video that you watched just now, आपने क्या देखा? क्या वो चीटी अकेले उस रास्ते को पार कर सकती थी? नहीं ना? तो कैसे उसने वो रास्ता पार किया? अपने साथियों के मदद से. तो बच्चों, यही तो teamwork है. And our poem is also based on teamwork. Do you like to work and play with others? क्या आपको भी दूसरों के साथ काम करना और खेलना अच्छा लगता है? देखिए बच्चों, जब हम दूसरों के साथ मिलजुल करके खेलते हैं, तो हम कितने खुश रहते हैं? How happy the children are looking in this picture. See? So children, मिलजुल करके काम करने को ही हम teamwork कहते हैं. और इस तरह से कोई भी मुश्किल से मुश्किल काम भी बहुत आसानी से किया जा सकता है. देखा ना आपने अभी मूवी में भी. So children, are we ready to learn this new poem? Okay, आज हम इस पोएम को गा के सीखेंगे. आप तैयार हैं ना गाने के लिए? ठीक है. So here we go. The poem Team Work. Teamwork, teamwork, together we can make our dream work. Teamwork, teamwork, together we can make our dream work. Then we'll share the joy of what we have done. Then we'll share the joy of what we have done. Teamwork, everyone. Teamwork, everyone. It's fun to shoot the basketball through the hoop. It's fun to shoot the basketball through the hoop. But if nobody passes, then nobody shoots. If nobody passes, then nobody shoots. And the relay race just can't go on. And the relay race just can't go on. If nobody wants to pass the baton. If nobody wants to pass the baton. We are the parts that make up the whole. We are the parts that make up the whole. And we have got our eyes on a common goal. And we have got our eyes on a common goal. Sometimes it can be a big plus. Sometimes it can be a big plus. When a you or a me becomes an us. When a you or a me becomes an us. When a you or a me becomes an us. So children, did you like the song? Good. You have to practice the song as I have sung just now. And believe me children, you will learn it fast. Practice it 4-5 times and you will learn it. And don't forget to record your audio and send it to me.
Now let's read and understand the poem. एक बार फिर से इसे पढ़ते हैं और समझते हैं. Teamwork, teamwork, together we can make our dream work. Then we will share the joy of what we have done. Teamwork, everyone. Children, teamwork is the combined effort of a group. किसी समूह के द्वारा सामूहिक प्रयास यानी efforts डालना group teamwork कहलाता है, group work कहलाता है. तो together we can make our dream work. इस तरह से मिलकर काम करने से हम अपने सपनों को भी पूरा कर सकते हैं. Then we will share the joy of what we have done. और उसके बाद जो काम हमने कर लिया उसकी खुशी को हम आपस में शेयर कर सकते हैं. टीम वर्क एवरीवन. इसीलिए हर कोई टीम में काम करिए, ग्रुप में काम करिए. नाउ लेट्स रीड द सेकंड स्टेंजा. इट्स फन टू शूट द बास्केटबॉल थ्रू द हूप, बट इफ नोबडी पासेस देन नोबडी शूट्स. एंड द रिले रेस जस्ट कांट गो ऑन इफ नोबडी वांट्स to pass the bat on. So, children, have you played basketball? तो आप जो basket है ना, उसको जहाँ उछाल के फेंकते हैं उस ring को ही हम hoop कहते हैं. Yes, hoop is a wooden or iron ring. तो मज़ा आता है ना बच्चों जब आप basketball को उस basket में या उस hoop के through pass करके basket से नीचे निकालते हैं. हाँ, बट इफ नोबडी पासिस देन नोबडी शूट्स. पासिस मीन्स मूव ऑनवर्ड. उसको कोई आगे को, उस बॉल को आगे को पास नहीं करेगा तो क्या कोई उस बास्केट में, उस रिंग में, उस हुप में बास्केट डाल पाएगा? नहीं. एंड द रिले रेस जस्ट कांट गो ऑन. एंड यू नो व्हाट अ रिले रेस इज? It is a race between teams of which each person does part of a distance. बच्चों ये एक रेस होती है, जिस तरह से आप 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर रेस दौड़ते हैं ना कॉम्पिटिशन में, स्पोर्ट्स में. हाँ, तो उसी तरह से रिले रेस भी एक ऐसी ही रेस होती है जिसमें एक लंबा डिस्टेंस पास करना होता है, लेकिन उसको एक पर्सन नहीं करेगा बल्कि एक टीम करती है पूरी. और उस टीम के हर सदस्य को कुछ डिस्टेंस, कुछ दूरी तय करनी होती है. एंड द रिले रेस जस्ट कांट गो ऑन इफ नोबडी वांट्स टू पास द बैटन. सो चिल्ड्रन, हियर अगेन वी हैव अ न्यू वर्ड, बैटन, व्हिच मींस शॉर्ट ट्यूब और स्टिक कैरिड इन अ रिले रेस. बच्चों अभी आपको मैंने एक रेस के बारे में बताया जिसको रिले रेस कहा जाता है, जिसमें एक लंबी दूरी को छोटे छोटे टुकड़ों में टीम के हर सदस्य द्वारा पूरा किया जाता है. और इसमें वो उनके हाथ में एक स्टिक होती है. एक पार्टिसिपेंट दूसरे पार्टिसिपेंट को वो स्टिक देगा और जैसे ही वो स्टिक देगा तब वो दूसरा पार्टिसिपेंट दौड़ना शुरू करेगा और दौड़ते दौड़ते वो तीसरे पार्टिसिपेंट को वो स्टिक देगा. इस तरह से रिले रेस पूरी होती है. तो अब सोचिए, तो अगर एक पार्टिसिपेंट मना कर दे, एक टीम मेंबर मना कर दे कि मैं पास ही नहीं करता हूँ बैटन, तो क्या रिले रेस कंप्लीट हो पाएगी? क्या ऐसे रिले रेस हो पाएगी? नहीं ना. नाउ चिल्ड्रन, दिस इज द फाइनल स्टैंजा ऑफ दिस पोएम. वी आर द पार्ट्स दैट मेक अप द होल एंड वी हैव गॉट आवर आईज ऑन अ कॉमन गोल. Sometimes it can be a big plus when a you or a me becomes an us. बच्चों, ग्रुप में हम सिर्फ एक पार्ट हैं, है ना? हम सब लोग मिल करके, इंडिविजुअली हम सब लोग मिल करके क्या बनाते हैं? एक ग्रुप बनाते हैं. और हम सब की निगाहें किस में हैं, किस पर होती हैं? एक कॉमन गोल पे. जैसे आपने देखा बास्केटबॉल में आपकी टीम का गोल होता है कि आप बास्केट कर सको अपोनेंट टीम का. तो वो कब हो पाएगा? जब सब एक साथ मिलकर के उसके लिए प्रयास करेंगे, एफर्ट्स डालेंगे. ऐसे ही हमने देखा रिले रेस भी कब सक्सेसफुली कंप्लीट होगी? जब वो बैटन पास किया जाएगा एक पार्टिसिपेंट द्वारा दूसरे पार्टिसिपेंट को.
So sometimes it can be a big plus when a you or a me becomes an us. तो कई बार बच्चों ऐसा होता है कि हमें एक बहुत बड़ा रिवॉर्ड मिलता है इस चीज़ का जब तुम और मैं हम बन जाते हैं, यानी हम मिलजुल करके काम करते हैं तो हमें हमारे गोल्स, हमारे ड्रीम्स फुलफिल होते हुए नज़र आते हैं। तो ये लाइन जो है ये टीम वर्क की इम्पोर्टेंस को दिखा रहा है। बच्चों, विनिंग और लूजिंग इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, जीत या हार ज़रूरी नहीं है। ज़रूरत किस चीज़ की है कि आप टीम में वर्क करें, और टीम में वर्क करते हुए हमने क्या ध्यान रखना है कि हमने अपने मेंबर्स को जो टीम में काम कर रहे हैं उनकी फीलिंग्स को हर्ट नहीं करना है, बल्कि सब ने सहयोग से मिलजुल के काम करना है। तो आई होप यू ऑल लाइक दिस पोएम। एंड वन मोर थिंग चिल्ड्रन, यू हैव टू इनकल्केट द वैल्यू ऑफ टीम वर्क इन योर लाइफ। आपने टीम वर्क को अपने जीवन का एक हिस्सा बनाना है। Now a fun exercise, children. Look at this picture. What is going on? क्या हो रहा है इस picture में? हाँ, कोई paint कर रहा है labor, कोई mason ईंट लगा रहा है, कोई carpenter wood का work कर रहा है, electrician काम कर रहा है बिजली fitting का। तो आपने ये लिखना है कि यदि इनमें से कोई एक भी worker काम करने से मना कर दे तो क्या होगा? With this, we conclude our today's poem. Remember, children, together we can, together we will. And yes, one more thing, stay home, stay safe.